क्या आप एक ऑथेंटिक और सर्टिफाइड जेमस्टोन की तलाश में हैं? तो रुक जाइए। अब जेम लैब सर्टिफाइड जेमस्टोन्स उपलब्ध हैं सुभाष चंद एंड सन्स ज्वेलर्स पर। इंडिया का नंबर 1 जेमस्टोन ब्रांड। चाहे बात हो स्वास्थ्य, समृद्धि या सफलता की, सही जेमस्टोन से आपके जीवन में बड़ा बदलाव आ सकता है। तो देर किस बात की? आज ही मेन बाजार, ढलियारा, तहसील देहरा, जिला कांगड़ा स्थित सुभाष चंद एंड सन्स ज्वेलर्स पर आएं और अपना सर्टिफाइड जेमस्टोन धारण करें।